खर्राटे लेना बंद करने के लिए कुछ आसान उपाय। अच्छी नींद लाने तथा खर्राटे बंद करने के लिए रात को गाय का घी हल्का सा नरम करके 1 से 4 बूंद दोनों नथुनों में डालें। सोते समय अपने शरीर को पूर्ण आराम दें तथा सोते समय ध्यान रखें कि किसी भी अंग पर जोर न पड़े। अधिक भोजन न करें तथा अधिक देर तक जागने से भी बचें। नाड़ी शुद्धि के लिए अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास करें। करवट लेकर सोएं। शराब व सिगरेट आदि नशीले पदार्थों का सेवन न करें। नींद के लिए नींद की गोलियां या अन्य दवाइयों का प्रयोग न करें। जिन्हें रात को सोते समय खर्राटे लेने की आदत पड़ गई हो, उसे खर्राटे से बचने के लिए रात को सोते समय मन को शांत व मस्तिष्क को बाहरी विचारों से मुक्त रखकर सोना चाहिए।